आपके पास लावा ब्लेज 2 है, 2 प्रो है या फिर 2 5G है, तो उसके अंदर किसी भी चीज़ को आप टच करते हो तो ऐसे टिक टिक की आवाज़ आती है, या फिर किसी को कॉल करते हो तो ऐसे आपका साउंड आता है। तो इस साउंड को आप अपने फ़ोन से कैसे बंद कर सकते हो, या फिर जब भी टच करते हो तब इसका साउंड को भी आप अपने फ़ोन से कैसे बंद कर सकते हो। तो करने के लिए करना क्या है, सिंपली आप जाएंगे सेटिंग पे। यहाँ पे आप फर्स्ट टाइम जाओगे तो कुछ इस तरह से आएगा, तो आपको नीचे की साइड जाना है, यहाँ पे दिख जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको टैप कर लेना है। करने के बाद एडवांस का ऑप्शन आएगा, इस पर आप जाओगे तो यहाँ पर आपको दिख जाता है डायल पैड टून, यानी कि जब भी आप किसी को नंबर मिलाते हो तो उसका साउंड आता है, तो इसको आपको बंद कर देना है। बाकी स्क्रीन लॉक साउंड है, रात के टाइम अगर छुप के फ़ोन चला रहे हो तो भैया घर वालों से पिट जाओगे, तो इससे अच्छा कि इसको बंद कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पर आपको दिख जाता है चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन, तो इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ऑन करके रखना है, ना कि बंद करना है। बाकी ये टच साउंड होता है तो इसको भी मैं बंद करके ही रखता हूँ, बाकी आपके ऊपर है, आप ऑन करना चाहते हो तो कर लीजिएगा। बट मेरा रिकमेंडेशन है कि इन तीनों ऑप्शन को आपको बंद कर देना चाहिए, क्योंकि टिक टिक करता है, या फिर आप जब भी लॉक करते हो टिक से आवाज़ आती है, या फिर आप टच करते हो तब भी उसकी आवाज़ आती है, तो ये अच्छा ही होता। बाकी चार्जिंग साउंड इसलिए मैं ऑन करवा रहा हूँ क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि रात में चार्जिंग लगाते हो, पता चलता है सुबह तक 0% चार्जिंग है, मतलब कनेक्ट ही नहीं होता। तो जब भी आप चार्जिंग लगाओगे तो आपके फ़ोन में साउंड आएगा और वाइब्रेशन होगा, तो इससे पता चल जाता है कि आपका फ़ोन चार्जिंग से कनेक्टेड है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।